चार हाँ लगा दो। कंटिन्यूटी पे कैसा रखते हैं मेरा वोल्ट पे रखते हैं, 20 पे रखो। वोल्टेज देख रहे हैं ना आप लोग। एब्सेंट न करो मेरे भाई। अब देखो यहाँ पर देखो इन्हें वोल्टेज बता रहा नहीं बता रहा। ये वोल्टेज बता रहा नहीं बता रहा जी। किधर का प्लस है? इधर का माइनस, उधर का प्लस है। हाँ वेरी गुड। अब क्या करना मालूम, गलती हो सकती है ये लाए तो बोल के इसको भी देखना। अब इसको कंटिन्यूटी देखना, इसको कंटिन्यू बॉडी लगा दिए, बॉडी पे लगा दिए, जी। फर्स्ट वाला बॉडी पे लगा दिए जी। बरोबर है। इसको लगाए तो आता माइनस। हाँ हाँ आता सर, आता बीच माइनस है। हाँ सर। हाँ तो इसमें क्या रहता मालूम, इसमें क्या रहता मालूम, इन्हें ऐसा इसको ऐसा है ना, ऐसा लग रहा ना, ऐसा भी लगता है जी। तो वो देख लेना अपन। हाँ फ्लैश ऑन करना था ना। अब इसके बाद पेस्ट लो ज़रा। पेस्ट दो। अरे वो लिड भी दो।